तो विधानसभा सत्र शुरू होने से पहले समाजवादी पार्टी ने जोरदार प्रदर्शन किया है। विधानसभा परिसर में एसपी विधायकों ने हाथों में तख्तियां लेकर सरकार के खिलाफ हल्ला बोल किया। एसपी विधायकों ने एसआईआर और कफ सिरप जैसे गंभीर मुद्दों को लेकर सरकार को घेरा और आरोप लगाया कि सरकार जनहित के सवालों से बच रही है। प्रदर्शन के दौरान एसपी विधायकों ने नारेबाजी करते हुए इन मुद्दों पर सदन में चर्चा कराने की मांग की है। सपा का कहना है कि जनता से जुड़े अहम सवालों की लगातार नजरअंदाजी की जा रही है। आदरणीय लोकमाता अहिल्याबाई होलकर जी ने जो घाट का निर्माण किया था, मणिकर्ण घाट का, उसको सरकार ने तोड़ने का काम किया है। उससे हर पीढ़ी समाज आहत है, खासकर पाल बघेल धनगर समाज, और हम इसका घोर विरोध करते हैं। हम चाहते हैं सरकार प्राचीन चीजों से छेड़छाड़ बंद करे। उत्तर प्रदेश में भाजपा को सत्ता से हटाना इसलिए जरूरी है, भाजपा लोकतंत्र की हत्या कर रही है, भाजपा संविधान को मानती नहीं है। किसानों का, नौजवानों का, महिलाओं का कोई भी विकास का काम इस सरकार में नहीं हुआ है। अब वोट डालने से भी उन्हें वंचित किया जा रहा है। पीढ़ी समाज इस बात के लिए सतर्क है कि उनका वोट का जो अधिकार है भाजपा से छीन न पाए। राज्यपाल के अभिभाषण के दौरान एसपी विधायकों की नारेबाजी ने सदन का माहौल गर्मा दिया। एसपी के हंगामे पर आरएलडी ने जमकर निशाना साधा। विधायक राजपाल बाल्यान ने निशाना साधते हुए कहा कि ये उनकी पुरानी आदत है, तो वहीं आरएलडी ने यह भी दावा किया कि सरकार किसानों के लिए अच्छे काम कर रही है। बजट सत्र के पहले दिन राज्यपाल के अभिभाषण के दौरान आज जमकर हंगामा हुआ। अभिभाषण के दौरान पूरे समय समाजवादी पार्टी के जो सदस्य थे वो नारेबाजी करते रहे और इस वक्त मेरे साथ आरएलडी के विधानमंडल दल के नेता राजपाल बाल्यान जी मौजूद हैं। सर, देखा जाए तो कई मुद्दों को लेकर, एसआईआर, किसानों के मुद्दों को लेकर लगातार वहां पर नारेबाजी चलती रही और नारेबाजी के बीच ही राज्यपाल को अपना अभिभाषण पूरा करना पड़ा। ये अब की बार ही नहीं, पिछली बार भी बजट में ऐसा हुआ था। हंगामे के बीच ही महामहिम राज्यपाल ने अपना भाषण पिछले वर्ष भी पढ़ा था, अब के वर्ष भी पढ़ा, और विपक्ष अपनी बात रखते हैं। तो रही एसआईआर की बात, एसआईआर की बात 1 महीना अब बढ़ गया, काफ़ी समय दे रही गवर्नमेंट और निर्वाचन आयोग। ये जनता को समय दे रहा, काफ़ी अवसर दे रहा कि वो अपने फॉर्म 6 जमा करके और अपनी वोट बनवावें। और एसआईआर में जो 2 जगह वोट थी वो वोट कटी, तो कटनी भी चाहिए, एक जगह अधिकार मिलना चाहिए। तो बाकी जिनकी नहीं बनी वो वोट बनवा रहे हैं और ठीक चल रहा है मामला। आप लोग हमेशा किसानों की आवाज़ उठाते रहे हैं। आज हाउस में भी अभिभाषण के दौरान सपा ने आरोप लगाया है किसानों की अनदेखी की जा रही है। आपको लगता है कि सरकार में किसानों की अनदेखी हो रही है? किसानों की अनदेखी कहने की बात है, यही लोग अगर उधर बैठेंगे तो वो किसान की बात करेंगे, ये इधर बैठेंगे तो किसान के विरोध में सरकार की बात करेंगे। गन्ने के महामहिम माननीय मुख्यमंत्री जी ने गन्ने का 30 रुपए का रेट बढ़ाया और वो मांगने को तो लोग फालतू मांगते हैं और फालतू बात करते हैं, लेकिन सब संसाधन देखते हुए जो सरकार काम करती है, कर रही है, तो ठीक किया। आज 12 फ्री चल रही है, तो किसानों के विरोध में काम, मैं तो यूँ कहूँगा किसानों के पक्ष में काम कर रही। आज राज्यपाल के अभिभाषण के दौरान समाजवादी पार्टी के सदस्यों ने हाउस में जमकर नारेबाजी की। हालांकि इस दौरान सरकार पर कई आरोप लगाए गए। वहीं अगर हम आरएलडी के विधानमंडल दल के नेता राजपाल बाल्यान की बात करें तो इनका साफ तौर पर कहना है कि ये सरकार किसानों के हित में काम कर रही है। वीडियो जर्नलिस्ट हरिराम के साथ अविनाश सिंह, न्यूज स्टेट लखनऊ। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर। देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।